हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपका दोस्त फरहान रजा। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं नए टॉपिक के साथ, हट साउंड। तो हट साउंड के बारे में आज पढ़ेंगे। ज़्यादा कोई लॉन्ग वीडियो नहीं है, 1-2 मिनट की वीडियो होगी। तो हट साउंड प्रोड्यूस बाय मैकेनिकल एक्टिविटी ऑफ हार्ट ड्यूरिंग ईच कार्डिक साइकिल। अपना हार्ट साइकिल होते हैं साउंड आता है, जिससे पता चलता है कि अपने इंसान जिंदा है मरता है। उसके लिए साउंड होता कैसे है, ये प्रोड्यूस बाय होता है फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू कार्डिक चैम्बर, फिर कंस्ट्रक्शन ऑफ कार्डिक चैम्बर, क्लोजर ऑफ valves ऑफ हार्ट। ठीक है। अब डिफरेंट टाइप ऑफ साउंड होते हैं जो हमारे हार्ट से निकलते हैं। S1 सिस्टोलिक एंड S2 क्लासिकल हार्ट साउंड आर हियर्ड बाय यूजिंग सेटोस्कोप। जो नॉर्मल सेटोस्कोप से सुन सकते हैं। जो S1 होता है लब, पहले लब आवाज़ आती है, फिर S2 फिर डब साउंड आएगा। फिर हमारा होता है S3 जो मिड साउंड होता है। इट नॉट हियर्ड बाय सेटोस्कोप, जो हमें सेटोस्कोप से नहीं सुनाई देगा। इट इज़ नॉर्मल कंडीशन बट हियर्ड बाय माइक्रोफोन। माइक्रोफोन अभी मैं आपको पर डाल दूंगा, फोटो में भी, वीडियो में आप देख सकेंगे। एस फॉर इनऑडिबल स्टडी बाय पैनो, पैनो कार्डियोग्राफ। एस फोर जो हमारा साउंड होता है वो इनऑडिबल होता है, सुन नहीं सकते, हम स्टडी बाय कर सकते हैं खाली पैनो कार्डियोग्राफी से। अब हम पढ़ते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ हार्ट साउंड। मतलब ये जरूरी क्यों है, जो तो हमें सबको ही पता है कि हार्ट साउंड का जरूरी होना क्यों है, क्यों नहीं है। अल्टरनेशन ऑफ अल्टरनेशन ऑफ हार्ट साउंड इंडिकेट कार्डिक डिसीज इन्वॉल्विंग वाल्वेज ऑफ हार्ट्स। अब मेथड पढ़ेंगे हम इनको कि हम कैसे स्टडी कर सकते हैं हार्ट साउंड की। एक तो हम अपने सेटोस्कोप से पढ़ सकते हैं, दूसरा हमारा माइक्रोफोन है, तीसरा हमारा है पोनोग्राडिक पोनो पोनोकार्डियोग्राफ, इसके द्वारा हम पढ़ सकते हैं। तो चलिए इन्हें एक्सप्लेन करते हैं आगे। तो हमारा जो यूजिंग सेटोस्कोप है, S1 हियर्ड बाय एक्यूलेशन एरिया चेस्ट, मतलब चेस्ट पे लगता है तो मैं साउंड को सुनाई देने लगता है। दूसरा कहना था माइक्रोफोन इज हाईली सेंसिटिव, माइक्रोफोन इज प्लेस्ड ओवर द चेस्ट। मतलब जो हमारा अभी हम आपको ऊपर फोटो दिखाएंगे, आप इसको देख लीजिएगा। इससे माइक्रोफोन जो मैं बता रहा है जो सेंसिटिव, बहुत हाईली सेंसिटिव होता है, जिससे हमारे S1 S2 S3 जो तीनों साउंड होते हैं उसको सुनाई दे सकते हैं। फिर हम पढ़ते हैं अपना यूजिंग फोनोग्राफी पोनोकार्डियोग्राफ व इलेक्ट्रोसाउंड ट्रांसड्यूसर ओवर चेस्ट। ऑल फोर साउंड कैन बी रिकॉर्डेड। इसमें सारी आवाज़ जो होती है L1 L2 ये लबडब, ये सब हम अपना रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में तो इतना ही, ज़्यादा कुछ था नहीं इस हार्ट साउंड के लिए, तो मैंने कहा सोशल का थोड़ा टॉपिक था तो बता दिया। थैंक यू।